वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप सब अच्छे से होंगे, खैरियत से होंगे। तो वेलकम है आपका मेरे एक और नए मज़ेदार व्लॉग में। तो चलिए जी सीधा चलते हैं व्लॉग पे। अस्सलाम वालेकुम। पहुँच गए हम यहाँ पे। पहले पेट्रोल डालेंगे पंप पे, फिर हम निकलेंगे आगे। तो आगे और भी दोस्त हैं जो मिलने वाले हैं। तो अभी डिसाइड नहीं हुआ है। यासिन बोल रहा है कि वाटरफॉल जाएंगे बोनियार, अभी पता नहीं, डिसाइड नहीं हुआ है। तो देखेंगे कहाँ जाएंगे, अभी पता नहीं है। अच्छे से फिलहाल आए हैं हम यहाँ पे, पेट्रोल डालेंगे, उसके बाद पता नहीं जाएंगे कहीं या नहीं जाएंगे। अभी खुद ही पेट्रोल डालने लगे, सीख रहा है पेट्रोल डालना यहाँ पे राजा। पेट्रोल भी अब खुद ही डाल रहे हैं। उठाओ हम यहाँ पे खानपुरा के पास रुके हुए हैं, क्योंकि आप खुद भी देख सकते हैं। ये लोग बोल रहे हैं कि अभी हम इको पार्क नहीं जाएंगे, पहले वाटरफॉल जाएंगे बोनियार की तरफ, उसके बाद बोल रहे हैं कि रिजर्वायर जाएंगे। वेलकम टू जोगियार, खुश आमदीद, शुक्रिया। इतना बड़ा बोर्ड यहाँ पे इन्होंने लगाया है कि दूर से ही दिखता है। देखिए क्या माम से क्या कर रहा तूने वो उसकी घर था सेम कलर होता है वनी होता ना क्या को याद चलता वो तो पान है याद अलग ही सुकून। आज जो सिख ब्रदर्स है उनका आज यहाँ पे मेला चल रहा है, तो उन्होंने यहाँ पे बोनियार की तरफ यहाँ पे इनका फेस्टिवल है। आज फेस्टिवल मना रहे हैं और यहीं पर आप देख सकते हैं सिख ब्रदर्स का फेस्टिवल। इस साइड इन्होंने ये आप देख सकते हैं जाम भी यहाँ पे कितना है। खाना यहाँ पे बांट रहे हैं लोगों में। खाना यहाँ पे आज इनका फेस्टिवल है यहाँ पे, आप देख सकते हैं। सारा रोड यहाँ पे ब्लॉक है, पता नहीं कितना टाइम लगेगा यहाँ से निकलने में। ये आप देख सकते हैं क्या भाई काम कितना ज़्यादा है। तो अभी हम निकले यहाँ से, अभी जाम यहाँ पे ख़त्म हो गया। पता नहीं गाड़ी इसने वहाँ पे साइड में रखी थी, खुद पता नहीं कहाँ चला गया था। फेस्टिवल होता है सबका, लेकिन सब लोगों ने गाड़ियाँ पता नहीं कहाँ पे रखी। साइड में रखते तो ठीक है, ऐसे ही रखी। पहुँच गए यहाँ पे हीर पंजाब ब्रिज। अभी यासिन इनसे पूछेगा सामान मने। यहाँ पे यासिन खो गए हैं, उल्टा मैप लगाया, उसको पता ही नहीं है कहाँ जाना है। नूरखान कार स्टार्ट वापस गो लेफ्ट ऐसी राइट वो ना यपत ऐसी है रोड ऊर गस वही में हाइट साइड बसना चिल्ड्रन्स पार्क निश कितना चिल्ड्रन्स पार्क तत ना सो वत नेरा उस पतिन में यस मोन से रोड खराब यपर कुछ गस तो गलत रास्ते आए यहाँ पे। ना किसी तरह से हम यहाँ पे पहुँच गए। बहुत ज़्यादा हम घूमे, वहाँ से रास्ता ही नहीं दिख रहा था कि कहाँ से जाना है। तो फाइनली अब पहुँच ही गए यहाँ पे।
चलिए जी दिखाते हैं हम आपको वाटरफॉल यहाँ का। ये अमीन पता नहीं वहाँ पे गया, अभी आएगा। चलिए जी हमारे साथ, किसी ना किसी तरह तो पहुँच ही गए हम यहाँ पे। तो जी यहाँ से हमें नीचे उतरना है। अभी ये सब बोल रहे हैं कि हम यहाँ पे आए हैं इससे पहले, लेकिन अभी जब बोला इनको कहाँ पर है वाटरफॉल, इनको दिख ही नहीं रहा था। अभी हम यहाँ पे पहुँचे हैं वाटरफॉल पे। इससे पहले बहुत घूमे हम गाड़ी में, तो जो भी हो तो पहुँच ही गए हम जगह पे। फाइनली मिलेगी जगह। अभी यामीन भी आ गया है पीछे, ये पीछे रह गया था, अभी आ गया। तो चलिए जी आगे दिखाते हैं हम आपको। वाटरफॉल यहाँ का नूरखा का वाटरफॉल है। नूरखा इस जगह का नाम नूरखा है। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ वाटरफॉल की तरफ। ये आप यहाँ पे वाटरफॉल देख सकते हैं, कितना यहाँ से ये खूबसूरत है। कितना ही ऊंचा यहाँ से वाटरफॉल है, मतलब इतना तेज यहाँ से पानी नीचे आ रहा है, क्या ही बताऊँ मैं आपको। नीचे आप देख सकते हैं कितना ये ऊपर है यहाँ से, ये देख लीजिए कहाँ से ऊपर से यहाँ नीचे आता है ये वाटरफॉल। अभी हम देखेंगे अगर जगह होगी ऊपर जाने की तो ऊपर भी जाएंगे हम, ऊपर जाने की भी कोशिश करेंगे हम, लेकिन अभी पता नहीं ऊपर जा सकते हैं या नहीं जा सकते हैं। तो पीछे आप देख लीजिए कितना तेज़ यहाँ से ये पानी आ रहा है यहाँ पे नीचे। ज़्यादा मतलब फोर्स से पानी यहाँ से नीचे आता है, तो आप देखेंगे हम ऊपर वहाँ से चढ़ेंगे। अगर होगा रास्ता वहाँ से ऊपर चढ़ने का तो हम ऊपर भी चढ़ेंगे, आपको ऊपर से दिखाएंगे कि कैसा है वो। इसको देखना होगा तो इसको देखिएगा, ऐसे ही गया पानी में वहाँ पे। हम यहाँ से देखते हैं अगर ऊपर से जगह होगी जाने की तो ऊपर से हम जाएंगे। ऊपर से हम जाने की कोशिश करेंगे, देखेंगे अगर जगह होगी वहाँ से तो ऊपर से आपको दिखाएंगे कैसा कुछ है वाटरफॉल। आप देख सकते कितना, आप यहाँ पे देख सकते कितनी ऊंचाई पर है, ऊपर से नीचे आता है। मुझे सिर्फ वो भी यहाँ पर आया और वो भी हमें यहाँ पर मिला। अब हम जाएंगे रिजर्वायर यहाँ से, उसके बाद देखेंगे आगे क्या कुछ रहता है। ये हो गया यहाँ पे वाटरफॉल, मुझे सिर्फ चला गया आगे, तो अभी हम भी चलते हैं। वहाँ से रास्ता था ऊपर जाने के लिए, लेकिन इन्होंने माना नहीं वहाँ ऊपर जाना, तो अभी हम निकलते हैं। यामी ने क्या कर दिया यहाँ पे देख लीजिए आप, ये बहुत तेज चल रहा है जो है वो आ गया। मुदस्सिर को देख रहे हैं, रेस कर रहा है हमारे साथ। इंडिकेटर लगा के मुदस्सिर को आप आगे देख लीजिए, अभी रेस कर रहा है राजा के साथ। ना इसके पास लाइसेंस है ना कुछ, ना इसको गाड़ी चलानी आती है ना कुछ।